डॉक्टर प्रोग्राम को जिन्हें के आज 10,000 मोटरसाइकिल से 50,000 बेचना हर हालत है। आज दिहाड़ी खड़ी करनी। चल ठीक दाल हाट में बंद आना थी। 50,000 मोटरसाइकिल 10,000 है, 50,000 मोटरसाइकिल 10,000 है। लूट लो लूट लो लूट लो। वाकई 50,000 मोटरसाइकिल 10,000 है। ठीक भाई चोरी स्कूटर तो नहीं ना चोरी वाला यार किते मैं मंडी से रह के गया ते आखिरी पीस बचा। मैं आखा यार सस्ता बेचना हूं ना घर वना लेट होना पे। मैं आखा सस्ता बेच के गेल यार घर वना। यही तो क्या स्कूटर मेरा बात हो गया अपने पैसे ना काट पैसे बात काट पैसे। है भाई पैसे 10,000 है 10,000 यार बेचा 10,000 रुपए हैं नहीं हां 10,000 रुपए पैसे मैं देना प्यार 15,000 का मेरा। वाह चल काट पैसे 20,000 का मेरा हो गया मैं लेके वैसा एक ही चलो गोरी लाग गई 20,000 एक 20,000 50,000 हां भाई 50,000 एक 50,000 दो 3,000 का मेरा हो गया। हां भाई डॉक्टर 3,000 एक 40,000 हां भाई 40,000 40,000 भाई एक 40,000 दो 40 मैं लेके वैसा तो 40,000 का बड़े कन्ना की में ले वे। अच्छा भाई 44,000 एक 44,000 दो 46,000 50,000 फाइनल 50,000 एक 50,000 दो 50,000 त्रै 50,000 मोटरसाइकिल तैयार होया मैं नहीं लिया साढ़े का मुकाबले है भाई अपने पैसे मजा आया इस नु आदमी कारोबार 50,000 ते 5 मोटरसाइकिल लिया सा 10,000 तो भी शाम 50,000 ते 2.5 लाख रुपए पड़ती। मैं आधा 50 कर लेता होंडा सिविक। भाई जान क्या हाल है यार ठीक है तो स्कूटर में लिया अच्छा देखो कितने को पैसे दा मेरा मोटरसाइकिल के बारे दसो भाई ये ना 15,000 रुपया तो उत्ते 1 रुपया ही Ha ha ha!